यहाँ से टूट गया हुआ है, गिराई हुई है बाइक। भाई साहब बाइक की तो ऐसी की तैसी कर दी है भाई। यहाँ से ये टूट गया, ये देखो कहते हैं कूलेंट लीक हो गया। इधर से देखो भाई फेयरिंग तोड़ दी है पूरी। मुझे ये समझ नहीं आ रही अगर गिरी उस साइड इस साइड कैसे टूटी है। भैया 32,000 का तो एक टापा है। किसने गिराई है? गाड़ी लगानी नहीं आती आपको? ओ अंकल ने बाइक पूरी तोड़ दी है। नीचे आओ, नीचे आओ, इधर आओ, इधर आओ। फेयरिंग टूट गई है। ये खाली इतना सा टापा इसका 32,000 का है। पीछे से पूरी तोड़ दी है, तोड़ दी है पूरी फेयरिंग यार। पार्ट्स एक एक आते हैं 20-20 हज़ार के। मैं ये देखो वो ये पूरा तोड़ दिया यार, उधर देख। कम से कम थोड़ा सा अंदाजा हो गया इसमें टायर में लगा, ये नहीं कि ऐसे अंकल अंदाजे से ही, अगर वैसे बची होती ना फिर तो ये पूरी खत्म होनी थी। 70-80 लाख के आसपास तो खर्चा हो ही गया है।